हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अगारो के दो प्रोडक्ट्स। ये दोनों ही प्रोडक्ट्स मैं काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रही हूँ और इन दोनों के ही इंडिविजुअल रिव्यूज़ भी मैंने किए हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे पास है अगारो का स्ट्रेटनर। ये है अगारो इन स्ट्रेट स्लिम HS7512 स्लिम स्टाइल प्रिसीजन हेयर स्ट्रेटनर, एक्स्ट्रा लॉन्ग प्लेट्स फॉर प्रिसीजन स्टाइलिंग और 2 साल की मिलती है हमें इसकी वारंटी। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है ये, और यहाँ पर इसकी सारी डिटेल्स वगैरह मेंशन की गई है, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। इसकी प्राइस है 1595 रुपीज़ और बाकी डिटेल्स आप चाहो तो इस पर चेक कर सकते हो। और यहाँ पर दिया हुआ है डिजाइन फॉर कन्वीनियंस, हाई क्वालिटी हेयर स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स दैट एड कॉन्फिडेंस ऑफ योर पर्सोना। अगारो इज अ रिजल्ट ऑफ एक्सटेंसिव R&D by team of international experts committed to bring you a range of professional small appliances that are feature rich and offer great value with lasting results. InStraight Slim HS7510 is an elegant slim style hair straightener with extra long plates that ensures more coverage and precision straightening. ये सब कुछ इस पर मेंशन किया गया है और यहाँ पर इसकी सारी डिटेल्स दी हुई है। एक्स्ट्रा लॉन्ग फ्लोटिंग सिरेमिक प्लेट्स फॉर यूनिफॉर्म एंड प्रिसीजन स्टाइलिंग, वेरिएबल टेम्परेचर सेटिंग अप टू 230 डिग्री फॉर बेटर केयर एंड कंट्रोल, स्लिम डिजाइन विथ बॉडी ग्राफिक्स दैट लेट्स यू फ्लॉन्ट योर स्टाइल, पुश टू लॉक फंक्शन टू कन्वीनियंट स्टोरेज आफ्टर यूज, 360 स्विvel कॉर्ड एलिमिनेट्स टैंगलिंग एंड ट्विस्टिंग। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ इसे ओपन करके। मैं इसे काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का है ये, बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है इसकी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर अगारो लिखा हुआ है, यहाँ पर इसका मॉडल नंबर सब कुछ दिया हुआ है। बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है इसका, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत स्लिम है। कॉर्ड की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है इसकी और काफ़ी बड़ा कॉर्ड है ये, 1.8 मीटर का कॉर्ड मिलता है हमें, जो कि काफ़ी बड़ा है, अच्छा है, ऐसा नहीं कि आपको छोटा पड़ेगा। और आप देख सकते हैं ये स्विvel कॉर्ड है, तो जब आप इसके साथ काम करोगे तो ये बिल्कुल भी नहीं उलझेगा। तो ये बात मुझे इसकी बहुत ही अच्छी लगी। और इसमें ना इसका जो एक ख़ास फंक्शन है, इसमें लॉक का सिस्टम दिया हुआ है। आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर इस तरह से पुश करोगे ये ओपन हो जाएगा और फिर से वापस आप इसे यहाँ से पुश करोगे बटन को तो ये लॉक हो जाएगा। तो ये लॉक अनलॉक का सिस्टम मुझे इसका बहुत ही अच्छा लगा। और डिज़ाइन आप देख सकते हैं इसकी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही स्लीक है ये और बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा हैवी है तो आपको काम करते टाइम प्रॉब्लम होगी इससे। यहाँ पर ऑन ऑफ बटन दिया हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी हीट सेटिंग्स दी हुई है। ये आपको 150 डिग्री से 230 डिग्री तक मिल जाएगा, तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हो। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी जो है प्लेट्स है वो सिरामिक प्लेट्स है, जिसकी वजह से बाल जो है वो कम डैमेज होते हैं और साथ ही साथ इसकी प्लेट्स जो है वो काफ़ी बड़ी है, तो जिसकी वजह से आपको बाल स्ट्रेट करने में टाइम भी कम लगेगा। और यहाँ पर जो है इसका लाइट ऑन हो जाता है अगर आप ऑन करोगे तो, और यहाँ पर इसका ऑन ऑफ बटन दिया हुआ है। तो टेम्परेचर सेटिंग होने की वजह से अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा घने हैं, पतले हैं, उस हिसाब से आप टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हो। ये वाला हेयर स्ट्रेटनर मुझे बहुत ही अच्छा लगा और ये ना आपको अमेज़ॉन पर भी मिल जाएगा और नायका पर भी अवेलेबल है, पर मैंने इसे अमेज़ॉन से परचेज़ किया था। अभी तो आई थिंक ये अमेज़ॉन पर भी नहीं है ये। इसकी प्राइस मैंने आपको बताया, इसकी प्राइस है 1595 रुपीज़। तो मैंने इसे ऑफर में ही परचेज़ किया था, तो ये मुझे मिल गया था सिर्फ 898 रुपीज़ का। और प्राइस इसकी बहुत ही ज़्यादा है। अभी भी नायका पर तो इस पर कुछ ऑफर चलता ही नहीं है, तो आप नायका से तो बिल्कुल भी परचेज़ मत करना। अगर आपको परचेज़ करना ही है तो आप अमेज़ॉन पर चेक कर सकते हो, वहाँ मुझे ऑफर में मिल गया था। तो बहुत ही अफोर्डेबल डील लगी मुझे और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे इसे परचेज़ करने के बाद। तो अगारो का ये स्ट्रेटनर इस्तेमाल करने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, तो मैंने सोचा कि मैं अगारो का ही हेयर ड्रायर भी ले लूँ। ये भी मेरी विश लिस्ट में काफ़ी टाइम से था, इसके भी प्राइसेस कम हो नहीं रहे थे, पर अचानक से मुझे अमेज़ॉन पर दिख गया तो मैंने इसे परचेज़ कर लिया। और फिर उसके बाद मुझे इसकी क्वालिटी बहुत पसंद आई, तो मैंने अगारो का ही हेयर ड्रायर भी परचेज़ किया। आप देख सकते हैं ये है वो हेयर ड्रायर, इसकी क्वालिटी भी अमेजिंग है, आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे इसे परचेज़ करने के बाद। आप देख सकते हैं इसका कॉर्ड कितनी अच्छी क्वालिटी का है और इसे भी मैं काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा है ये भी। और 2 मीटर का कॉर्ड मिलता है हमें, बहुत बड़ा है ये, बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप कहीं भी इसका प्लग लगाओ तो। हमारा हेयर ड्रायर तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है,
बिल्कुल ब्लैक ग्लॉसी फिनिश है इसकी। ये है अगारो HD1150 टर्बो प्रो हेयर ड्रायर। बस इसका एक यही प्रॉब्लम है कि बहुत ज़्यादा हैवी है, तो डेली यूज़ के हिसाब से थोड़ा सा हैवी हो सकता है, पर आप चाहो तो इस्तेमाल कर सकते हो। पर क्वालिटी इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें 3 स्पीड सेटिंग्स, 3 हीट सेटिंग्स मिलती है हमें, और 2200 वाट का है ये। और ना इसके साथ में मुझे एक डिफ्यूज़र और एक नोज़ल भी मिला है, तो आप चाहो तो इसे भी अटैच करके इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको पिन पॉइंट स्टाइलिंग करनी है तो आप नोज़ल को इस तरह से लगा के इस्तेमाल कर सकते हो। और ये है हमारा डिफ्यूज़र, ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा कर्ली हेयर के लिए ये डिफ्यूज़र काम आता है। तो आप जिस तरीके से चाहो इसे इस्तेमाल कर सकते हो, और ये आसानी से निकल भी जाते हैं। तो ये 2 अटैचमेंट्स मुझे इसके साथ मिले थे। और इसमें ना एक और भी मॉडल आता है अगारो में, सेम ऐसा ही है वो, पर ब्लू और ब्लैक में है वो। ये वाला जो है वो रेड और ब्लैक है, पर उसके प्राइसेस इससे भी ज़्यादा थे, 1700 के आसपास था शायद वो। उसके साथ हमें डिफ्यूज़र नहीं मिल रहा था, शायद नोज़ल है उसके साथ, पर ये ना मुझे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर मिल गया था। इसकी जो ओरिजिनल प्राइस है वो है 2100, पूरे 2100 का है ये, पर मुझे ऑफर में काफ़ी अच्छे प्राइस पर मिल गया था, सिर्फ मुझे 1000 में ही मिल गया था ये ना मेरी विश लिस्ट में काफ़ी टाइम से था, पर इसके प्राइसेस जो है वो कम ही नहीं हो रहे थे। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, नायका पर अवेलेबल है ये, पर मैंने इसे फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था, और जो स्ट्रेटनर है इसे अमेजॉन से परचेज़ किया था। ये मुझे अमेजॉन पर काफ़ी अच्छा मिला, और ये मुझे फ्लिपकार्ट पर इस पर अच्छे ऑफर्स चलते रहते हैं, तो आप ट्राई कर सकते हो। आपको 1000 से कम में भी मिल सकता है, पर मुझे ज़रूरत थी तो मुझे परचेज़ करना पड़ा। फ्लिपकार्ट पर इस पर काफ़ी अच्छे ऑफर्स चलते रहते हैं, तो जैसे ही ऑफर में आए तो आप परचेज़ कर सकते हो इसे। एक बार इसके प्राइसेस 1000 से भी कम हो गए थे, तो तब मैंने परचेज़ नहीं किया, और उसके अगले ही दिन इसके जो प्राइसेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। तो जैसे ही ऑफर में आया, अगर आपको इसे परचेज़ करना है तो आप डेफिनेटली इसे परचेज़ कर सकते हो। हाईली रिकमेंड करूँगी। दोनों ही प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि मुझे ये कार्डबोर्ड बॉक्स में रिसीव नहीं हुआ था, बबल रैप होकर, और जिस तरह से फ्लिपकार्ट के जो बैग्स आते हैं ना, उसी में मुझे ये रिसीव हुआ था, इसी तरह की पैकेजिंग में। कोई कार्डबोर्ड बॉक्स नहीं मिला मुझे, और वारंटी कार्ड वगैरह भी उन्होंने नहीं भेजा मुझे, पता नहीं क्यों, पर नहीं आया इसके साथ में। स्ट्रेटनर के साथ तो वैसे सब कुछ रिसीव हुआ था, पर पता नहीं इसके साथ कुछ रिसीव ही नहीं हुआ मुझे। वैसे प्रोडक्ट मेरा डैमेज वगैरह तो नहीं हुआ, पर फिर भी अगर बॉक्स वगैरह होता तो इसको रखने के लिए और भी ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि ना ये काफ़ी ज़्यादा जगह लेता है, तो मुझे एक अलग से प्लास्टिक बॉक्स में इसे रखना पड़ता है। तो अगर इसके साथ ना बॉक्स होता तो और भी ज़्यादा अच्छा होता, पर बॉक्स वगैरह तो नहीं आया इसके साथ। बहुत ही अच्छा है, पर थोड़ा सा हैवी है ये, बस इसकी यही प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा हैवी है ये। जो स्ट्रेटनर है वो बहुत स्लिम है और हल्का भी है, बहुत आराम से आप अपनी स्ट्रेटनिंग कर सकते हो, पर ये थोड़ा सा हैवी है, पर क्वालिटी भी इसकी वैसी ही है। दोनों ही प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं। अगर आप ना कुछ अच्छी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली ये दोनों ही प्रोडक्ट के साथ जा सकते हो। बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट है, और साथ ही साथ आपको इनके साथ नोज़ल मिल जाएगी, डिफ्यूज़र भी मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी डील लगी मुझे, बस आपको एक ही बार इन्वेस्ट करना है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं, आपको तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी। और इन दोनों की ही अगर आप डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, इनके इंडिविजुअल रिव्यूज़ भी मैंने किए हैं। तो अगर आप इन प्रोडक्ट को लेने का सोच रहे हो तो आप बेफिक्र होकर इनके साथ जा सकते हो। और बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करके पूछते हैं कि क्या ये प्रोडक्ट अभी भी अच्छा काम कर रहा है, वो परचेज़ करना चाहते हैं, तो आप बेफिक्र होकर इसे परचेज़ कर सकते हो। ये अभी भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हाईली रिकमेंड करूँगी। बहुत ही अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट है ये, तो आप बेफिक्र होकर इसके साथ जा सकते हो। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आप और भी किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ जल्दी से जल्दी उस प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करूँगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। आप मेरे चैनल पर और भी बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ देख सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।